काफी टाइम हो गया। कितना? हो गए 2-3 साल हो गए। 2-3 साल से हो रहा है। अभी हाथ में कितना जा रहा है दर्द? बहुत ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा है। जी। कमर में? कमर में बहुत ज़्यादा है। पैरों में भी जाता है दर्द? पैर में भी जाता है। 2-2.5 साल से परेशान हो? जी। ये ना सर्वाइकल की जी। यहाँ नस दब गई है आपकी। C4 C3 लेवल पे ना यहाँ नस दब गई है, उसके वजह से हाथ में दर्द आ रहा है। जी। हाँ, इसको अभी करेंगे ऊपर, इसको ऊपर, इसको नीचे, तो अभी ये अपनी जगह सेट हो जाएगी। ये तो अभी चला जाएगा, ठीक है। और अभी डिकम्प्रेशन करेंगे। जो नस दब रही है या नस दब भी रही है उसको भी अभी डिकम्प्रेस कर देंगे, ये ठीक हो जाएगा। चल बैठे रहो, ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, बस छोड़ो ढीला, बस। सांस लो, छोड़ दो। हाँ, कमर में यही है दर्द? ये दोनों साइड है? ये आपकी यहाँ भी। इसको हड्डी को नीचे करेंगे, इसको ऊपर करेंगे, फिर सेट करेंगे, ठीक है। चलो आप ये मन ये घूम गया इनका, ये दर्द। हाँ, चलो सीधा पैर सीधा करो। तब अब ठीक है? जी, अब ठीक लग रहा है। अब नहीं है बिल्कुल भी? नहीं। गर्दन में या हाथ में ये दर्द जा रहा था, अब नहीं है? नहीं, अब नहीं है। अच्छा, कमर का ये दर्द था? जी। बिल्कुल ठीक है कमर का दर्द? अच्छा, कमर का दर्द ठीक है बिल्कुल? जी, अब ठीक है। बेहतर लग रहा है पहले से। चलो, अब वो जो लोगों को औरों को है उनको क्या कहना चाहोगे? जी, मैं ये कहना चाहूँगी कि मतलब सही लग रहा है। आप सब मतलब दिखाएं। चलो ठीक है, ठीक है, फिट रहो अब। हाँ, चलो।